सामने फेंक दे भाई काट के। वो थोड़ी कुछ नहीं कर सकते, झाड़ नहीं उठा सकते तो क्या करिए? हाँ बताए तो दाई थे, अब आई तुमको सुनाई तो है। बुखार नहीं पड़ते तो क्या कुछ कर पाइए थे? हाँ मादर चोसा बोटी बोटी कट हुए मादर चोट। कुछ नहीं कर सकते थे। है ना कर पाऊँ? हाँ सब लड़कन का और जब गुर्दा उर्दा कुल कट गई। कुछ नहीं कर सकते थे। कुल लड़कन का बुलाया हुए मोलानी के तो गड़बड़ाई भाग जाइए। कितने बड़े बड़े आदमी हैं। कुछ नहीं कर सकते थे। हम कुछ नहीं कर पाए। अच्छा धरा तुम पर ना काट के फेंक गई तो कहे काय कहाँ पता लगा रखा लगे।